ये गेंदे का पौधा है और ये हर घरों में लगा हुआ होता है। जितना इनके फूलों का उपयोग त्योहारों में मंदिर, घर, आंगन सजाने में होता है, उतना ही इनके फूल और पत्तों का उपयोग कहीं भी अगर हमारे शरीर में घाव हुआ हो, चोट लगी हो, तो उधर इनके पत्तों को निकालें और फूलों को निकालें और उसका लेप बनाएं और जहाँ भी घाव हुआ हो उधर इसके लेप को लगाएं तो घाव जल्द से भर जाता है। ये बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर पौधा है, तो आप इसको ज़रूर लगाएं।